नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर देवेश शर्मा पासोरियाज हेल्थ केयर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो खांसी की प्रॉब्लम देखी जा रही है, लोग ठीक नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे केसेस मेरे पास में आ रहे हैं। उसके लिए कुछ सिंपल टिप्स मैं आपको बताने जा रहा हूं। पहले टिप में आपको क्या करना है कि नमक के पानी के गरारे करने हैं। गुनगुना पानी कर लेना है, उसके अंदर आपको आधा चम्मच नमक डालना है। उससे दिन में कम से कम 3 बार आपको गरारे करने हैं, गार्गल्स करने हैं। सेकंड टिप में आपको क्या करना है, मूंग की दाल का पानी, जो पीली वाली मूंग की दाल होती है, वो लाइट होती है, पचने में इजी होती है, उसको आपको ले लेना है। उसके अंदर जो है 2 गूली लहसुन की जो होती है, ओनली 2 पीस ऑफ लहसुन, ज्यादा नहीं लेना है, उसको क्रश करना है और उसको उस दाल के पानी में डाल देना है। इस दाल के पानी को आपको 1 कप सुबह, 1 कप दिन में खाने के घंटे बाद और 1 कप रात को खाने के 1 घंटे बाद में लेना है। 3 टाइम आपको लेना है और आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपकी जो खांसी है वो ठीक हो जाएगी। थैंक यू फ्रेंड्स।